तो गाइस शुरू करते हैं। आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। इस ऐप की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। इस ऐप को आपको डाउनलोड कर देना है। इसका नाम है 3D रिंगटोन। अब आपको इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद आपको जो भी कैटेगरी के साउंड चाहिए 3D साउंड वो सारे यहाँ पे मिल जाएंगे। देखो आपको जोन से चाहिए कार के मिल जाएंगे। जितने भी आपको सारे 3D रिंगटोन चाहिए वो सारी यहाँ पे मिल जाएगी। अगर आपको अपने कॉन्टैक्ट पे लगाना है तो आपको ये 3 डॉट पे जाना है, इस वाले पे, इस पे क्लिक करना है और आपके कॉन्टैक्ट वाले पे इस वाले पे जाना है, इस वाले ऑप्शन पे जाना है। इस वाले ऑप्शन पे जाके जिस भी नंबर पे आपको ये लगाना है उस नंबर पे लगा सकते हो। मैं नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे सारे नंबर प्राइवेट है। अगर आप इसमें सारे रिंगटोन निकाल सकते हो, सारे बीच बोट 3D कुकिंग मिक्स साउंड डिजिटल 3D बर्ड 3D मैसेज बाइक, आपको जोन से भी निकालने वो सारे निकाल सकते हो। और फेवरेट वाले पे आप अपने कोई भी फेवरेट को चूज़ करके यहाँ पे रख सकते हो, जो कभी आपको ढूंढने की मुश्किल ना पड़े, यहीं पे आपको सारी चीज़ मिल जाए। तो आपको यहाँ पे जाना है, दोबारा 3 लाइन पे जाना है और ये स्टार वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब आपने क्लिक कर दिया स्टार वाले पे, आपके फेवरेट में ऐड हो चुकी है, ये हो गई। अब आप इसे यहाँ से सुन सकते हैं। बहुत बढ़िया है गाइस। यहाँ पे रिंगटोन्स 3D रिंगटोन्स है और बहुत बढ़िया है। आपको ये डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सीधा आपको जाना है, डाउनलोड वाले बटन पे जाके सीधा दबा देना है, आपका ऐप डाउनलोड हो जाएगा। और आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं कोई सी भी रिंगटोन। और रिंगटोन मैं आपको चला के दिखा देता हूँ, मिक्स साउंड वाली। बस गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। वीडियो बताना कैसे अच्छी लगी या नहीं।